You are going to learn P position. Yes, so I'm sharing the lesson with you. Let me do the slideshow. Yes, so your lesson is 18, preposition from the grammar. What is a preposition? A preposition is a word that shows the relationship of a noun or a pronoun with some other words or words in a sentence. So the preposition is what? It's related. Actually, it gives relations with the other words or in the sentences. So examples of preposition, the words in, on, of, for, to, under, near, beside, above, below, behind, in front of, far, by, then there are some more like at, with, upon, there are many more are there. So these are the preposition. So here what you see, a preposition is a word that shows the relationship. Yes, it shows the relationship with what? Noun, pronouns, or any other sentences. Here you see, also the picture, in the picture is showing like, though it is very small, I'm explaining it. It's a sheru, it's a dog actually, puppy. Now in the kennel, where is the sheru? It is in the kennel, means inside the kennel. Kennel is the place for the dog to stay, that's a kennel. Here you see in this picture, it is beside the kennel. Now where is sheru? This is sheru, where is? It is beside the kennel, side mein hai. Then here it is behind the kennel. Sheru is behind the kennel. Now what is, he look over there jumping over the kennel. Now look at over here, the sheru is jumping over the kennel. Over here what we see? It is between the kennel and the bush. This is bush and this is kennel and the sheru is over here. So it is, sheru is between the kennel and the bush. Middle mein hai. Between matlab middle. And here it is on the kennel. Matlab ye jo kennel hai uske upar sheru hai. Or in this picture what we see? Near the kennel. A kennel hai and here hai. So near the kennel. So beside and near mostly it is same. Beside का मतलब जो होता है, near का मतलब भी ऐसे ही होता है, but both are preposition. In front of the kennel. Now kennel is over here and उसका सामने जो है, तो उसको कहते हैं in front of. Yeah, so in front of the kennel. So these all these blue color, beside, behind, in, between, on, over, near, in front of, ये सब जो है preposition है. Yes, this is preposition is giving relation. So the words on, beside, behind, near, between, in front of, in and over tell us where sheru is. Such words are called preposition. So preposition, then what is preposition? Preposition are words that tell us the position of a person, place, or things in the relation of to something else. So in the position, with what relation it has. So this is preposition. We'll move next. We'll show how it is relating. Yes, now we see in this picture, this is Ruhina is talking to her friends. So you can say this Ruhina. Ruhina is talking, okay, this is, can be a Ruhina. Okay, Ruhina is talking to her friend. So two, I have highlighted here, two shows the relations between Ruhina and her friends. So ye relation kar rahe, two jo words, ye words se hum dekhe, so it's showing the relation, kaise, matlab, wo uske friend ke saath baate kar rahe. So two, her friends. So two is preposition. We'll move to next. One, a cat is looking at the milk in the bowl. Look at this picture over here, cat. And in front of cat is a milk bowl.
So let's see, a cat is looking at the milk in the bowl. So here for at and in, both are preposition. Now, at shows the relation between the cat and the milk. So at कैसे relate कर रहे हैं? At between the cat and the milk. मतलब cat जो है milk के तरफ देख रहे हैं. तो at जो है तरफ. तो ये relation कर रहे हैं milk और cat के साथ. और in जो है in shows the relation between milk and the bowl. And in जो है दूसरा जो यहाँ पे preposition लगा है ये भी एक रिलेशन रिलेटेड है. किसके साथ रिलेटेड है? मिल्क एंड बोल. मिल्क कहाँ पे है? बोल के अंदर है. तो ये भी इसके साथ रिलेटेड है. तो यहाँ पे सो द वर्ड्स एट एंड इन आर प्रीपोजिशन. विल मूव टू नेक्स्ट. अनिल इज वेटिंग फॉर हिज ट्रन. अनिल ये मतलब ये अनिल है. ये ही इज वेटिंग फॉर हिज टर्न. मतलब जब उसका टर्न आएगा उसका तब वो बस के अंदर जाएंगे. अभी वो लाइन में खड़े हैं. तो जब उसका चांस आएगा तो वो बस के अंदर जाएंगे. तो यहाँ पे फॉर जो है फॉर शोज द रिलेशन बिटवीन अनिल एंड हिज टर्न. कब उनका टर्न आएगा. तो सो द व्हाट फॉर इज प्रीपोजिशन. नाउ वी मूव टू द नेक्स्ट वन. द चाइल्ड इज रनिंग अराउंड द टेबल. यहाँ पे यू सी द चाइल्ड एंड दिस इज अ टेबल एंड ही इज रनिंग अराउंड द टेबल. सो द वर्ड अराउंड इज प्रीपोजिशन. यस. सो हियर इट इज अराउंड शोज द रिलेशन बिटवीन द चाइल्ड एंड द टेबल. सो अराउंड जो है चाइल्ड एंड टेबल के साथ रिलेटेड है. तो अराउंड वर्ड इज प्रीपोजिशन. अ लिटिल गर्ल इज सिटिंग अंडर द ट्री. नाउ ए गर्ल इज सिटिंग अंडर द ट्री. So the under word is preposition. How it is relating? Under shows the relations between the girl and the tree. So under word जो है ये कैसे related कर रहा है? Between the girl and the tree. मतलब girl कहाँ पे बैठी है? पेड़ के नीचे है. तो ये जो नीचे जो word है पेड़ के नीचे, तो पेड़ and girl दोनों के साथ संबंध कर रहा है. So the word under is preposition. Use of behind and in front of. The cat is hiding behind the sofa. अभी देखो ये cat, अरे sofa है. तो cat कहाँ पे है? Behind the sofa. So the behind word किसके साथ relate कर रहा है? Sofa and cat दोनों के साथ. Rahul is standing in front of the chair. So Rahul, ये Rahul है, ये chair है. Rahul कहाँ पे खड़ा है? Chair के सामने. In front of मतलब सामने. So the phrase in front of is a preposition. तो ये chair and Rahul दोनों के बीच ये संबंध कर रहा है. तो ये in front of जो है preposition है. Use of between and among. अभी हम देखेंगे between and among ये दोनों preposition है. हम उसको कैसे use कर रहा हूँ. तो the pen is between the book. The pen is between the books. तो ए बुक्स है, ए बी बुक्स है एंड इसका बीच में पेन है. यस. तो द पेन बिटवीन जो है ए बुक, दोनों बुक के अंदर रिलेशन कर रहे हैं. यस. फिर यहाँ पे द बॉल इज अमोंग द पिजन्स. द व्हाट अमोंग इज अ प्रीपोजिशन. अभी देखो अमोंग जो है बीच में, मतलब ए भी बीच में है, मिडल में है, लेकिन ए Among जो होगा चारों तरफ चीज होता है उसके अंदर जो होता है तो among हो जाता है. Yes. तो कहाँ पे है ये जो wall, कहाँ पे है ये जो pigeon है, पक्षी है, कबूतर है, उसके अंदर है वो. तो ये among है. जैसे कि he is giving sweet among the students or among his friends. Friends के friends को distribute कर रहा है. तो among हम use करते हैं उसमें. बिटवीन जो दोनों को बीच में होता है तो बिटवीन हो जाता है. तो अमोंग वर्ड जो है ए बॉल एंड पिजन ये दोनों के बीच में रिलेशन तैयार कर रहा है. यूज ऑफ इन एंड ऑन. तो यहाँ पे द स्क्विरल इज सिटिंग ऑन द वॉल. ए दिस इज वॉल है एंड स्क्विरल कहाँ पे है? वॉल के ऊपर है. तो ऑन जो है ए प्रीपोजिशन है. और यहाँ पे जो ऑफ जो है द लेमन इज सॉरी द एंड इन
इन जो है द लेमन इज इन द जग, तो लेमन ये जो लेमन है कहाँ पे है, ये जग के अंदर है, तो इन जो वर्ड है ये प्रीपोजिशन है। तो ऑन का मतलब ऊपर होता है, इन का मतलब अंदर होता है, तो ऑन एंड इन ये दोनों प्रीपोजिशन है। हियर यू सी द आल्सो द वर्ड बिसाइड एंड बिसाइड्स। सो हम कभी कभी मतलब कंफ्यूज हो जाता है, बिसाइड एंड बिसाइड दोनों एक है क्या, दोनों एक नहीं अलग है। बिसाइड्स मीन्स नेक्स्ट टू और नियर टू। बिसाइड हमने पहले एक बार बताया था, बिसाइड का मतलब नियर होता है, नियर टू और नेक्स्ट टू इसका मतलब। और तो एग्जाम्पल राहुल हाउस इज बिसाइड द पार्क। ओके, तो यहाँ पे पिक्चर नहीं है, राहुल हाउस इज बिसाइड द पार्क। तो राहुल का घर कहाँ पे है, पार्क के सामने है, बिसाइड में, नियर पार्क जहाँ पे है वहाँ पे राहुल का घर है, नजदीक में है। सी इज सिटिंग बिसाइड हर। यहाँ पे देखो ये जो वे इसके पास में बैठे है, ये बिसाइड है, तो बिसाइड का मतलब ये है नियर और इसके पास में बैठे है, तो बिसाइड। लेकिन हम देखेंगे ये बिसाइड का मतलब क्या होता है, जब बिसाइड मतलब बिसाइड्स मीन्स नेक्स्ट टू और बिसाइड्स मीन्स एडिशन टू। यहाँ पे एक चीज हम यहाँ पे करेक्ट करेंगे, जस्ट मिनट, दोनों में एस आ गया, यहाँ पे एस नहीं होगा, एस नहीं होगा, एस बिसाइड होगा, ए है बिसाइड, विल गो अगेन फ्रॉम द करेंट। हाँ, तो ये बिसाइड मतलब क्या है, बिसाइड जब एस नहीं होता है तब वो नेक्स्ट टू और नियर टू होता है। जब बिसाइड्स होता है इसमें क्या होता है, इसका मतलब एडिशन टू, मतलब इसके अलावा और कुछ हम बताए तो बिसाइड्स लगता है। जैसे कि बिसाइड फुटबॉल अनिल लाइक्स टू प्ले टेनिस, मतलब अनिल जो है वो तो फुटबॉल खेलता है लेकिन उसके बावजूद वो टेनिस भी खेलता है, तो उसमें हम बिसाइड लगाता है। तो बिसाइड फुटबॉल अनिल लाइक्स टू प्ले टेनिस। और फॉर एग्जाम्पल बिसाइड what do you call means he drinks tea, मतलब दूध तो पीता है चाय भी पीता है, तो ये इसमें beside आ जाता है। तो यहाँ पे beside मतलब कुछ add जब कर रहा है तो beside होता है, यार ये beside का मतलब next to और near to होता है। यहाँ पे you'll see some images of preposition. यहाँ पे क्या है, जैसे कि behind, ये आपको समझ में ऑलरेडी है, लाइक द बॉल इज हियर एंड स्टैंडिंग बिहाइंड, दिस इज बिटवीन, ये दोनों बॉल के बीच में है, इन फ्रंट ऑफ बॉल है उसके सामने है, अबव मतलब उसके ऊपर है, इन बॉक्स के अंदर है, अंडर ये बॉल है उसके नीचे है, अंडर यस, एंड देन बिसाइड से देखो बिसाइड क्या है, इसका नजदीक में जो बैठे है, नियर ए भी बिसाइड नेक्स्ट टू होगा, ए भी है एंड ऑन, ए इसके बॉल के ऊपर जब है ऑन। तो दिस आर द वर्ड्स प्रीपोजिशन एंड आई थिंक नाउ यू हैव अंडरस्टूड व्हाट आर द प्रीपोजिशन एंड ऑफ विद दैट व्हेन यू रीड योर बुक यू विल अंडरस्टैंड बेटर, यू विल फाइंड देर आर सम मोर प्रीपोजिशन एंड देर आर सेंटेंसेस, सो इट विल हेल्प यू टू अंडरस्टैंड। सो थैंक यू स्टूडेंट्स, टेक केयर एंड हैव ए नाइस टाइम। I'd like to end the class over here.